सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं नोस्कोपिन अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट ओरल सस्पेंशन। चलिए इस सिरप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप का रेट है 57 रुपये 90 पैसा। चलिए इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप में आपको नोस्कोपिन 1.83 mg, सोडियम सिट्रेट 0.67 mg तथा अमोनियम क्लोराइड 7 mg का कंपोजिशन पाया जाता है। तो दोस्तों चलिए इस सिरप के ब्रांड नेम के बारे में देख लें। इस सिरप का ब्रांड नेम है कास्कोपिन पीडियाट्रिक सस्पेंशन। यह सिरप बायोलॉजिकल ई लिमिटेड द्वारा बनाया गया बहुत ही अच्छा खांसी का सिरप माना जाता है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में छाती में कफ हो गया हो और बहुत ही ज़्यादा खांसी आता हो, उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। बच्चे के गले में खराश हो, उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। आँख या नाक से पानी गिरता हो, उसमें इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। बच्चे के पेशाब में जलन होता हो, उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग करते हैं। पथरी की समस्या हो, उसमें भी इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। शरीर में एलर्जी हो, उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। सर्दी खांसी से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। इस सिरप को हम अपने बच्चों में उसके वजन के हिसाब से देते हैं। यदि आपके बच्चे का वजन 8 से लेकर 12 kg के आसपास हो तो उसको यह सिरप 3 से 4 ml दिन में 2 से 3 बार दें और बच्चे को बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चे को यह सिरप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। उल्टी या मतली होना, पेट में दर्द होना, पेट में जलन होना, घबराहट होना, शरीर पर लाल चकत्ते निकल जाना, खुजली या सिर दर्द करना इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते हैं। यदि आपके बच्चे में हृदय रोग की कोई समस्या हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, गुर्दे की बीमारी हो, दमा हो, दवा का रिएक्शन होता हो, तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में
ना करें। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।